हेलो फ्रेंड्स, आपने अक्सर आसमान में एरोप्लेन्स को उड़ते देखा होगा, पर क्या आपको मालूम है जिस तरह रोड पर चलने वाले वाहनों के लिए कुछ एक रोड्स पर जाना मना होता है, यानी उन रोड्स को नो एंट्री जोन निर्धारित किया गया होता है और वहां पे वाहनों को ले जाने की सख्त मनाही होती है। उसी प्रकार एरोप्लेन्स के लिए भी नो एंट्री जोन होता है और उन जगहों के ऊपर से एरोप्लेन्स उड़ान नहीं भर सकती हैं। इन जगहों को प्रोहिबिटेड एयर स्पेस कहा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे ये शायद किसी दूसरे देश की सीमा होगी। दूसरे देश की सीमा तो होती ही है, पर उसके साथ साथ देश के अंदर भी बहुत सी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस होती है जिसके ऊपर से एरोप्लेन्स उड़ान नहीं भर सकती। आइए बताता हूँ अपने देश भारत में कौन कौन सी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस निर्धारित किए गए हैं और इनके ऊपर से एरोप्लेन्स क्यों नहीं उड़ान भर सकती है। फ्रेंड्स, आपने ताजमहल का नाम तो सुना होगा। ये वर्ल्ड के 7 अजूबों में से एक है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ताजमहल के ऊपर से किसी भी एयरलाइन का प्लेन नहीं जा सकता। इसका कारण यह है कि अगर संयोगवश एरोप्लेन एक्सीडेंट का शिकार होता है तो इससे ताजमहल को क्षति पहुंचेगी और फिर से ताजमहल को बना पाना नामुमकिन है। इसलिए इसे प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। संसद भवन, यहाँ पर देश के सभी प्रमुख नेता मौजूद रहते हैं और यहाँ से देश को चलाने के लिए कानून का निर्माण किया जाता है। इसलिए सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इसे भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। राष्ट्रपति भवन, देश का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति होता है और राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में रहते हैं और उनकी सुरक्षा सबसे ऊपर होती है और जाने अनजाने में भी राष्ट्रपति को कोई नुकसान न हो, इसलिए इसे भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। इंडियन एयरफोर्स बेस, इसके ऊपर से किसी भी निजी एयरलाइन के एरोप्लेन को उड़ाना मना है। सुरक्षा और गोपनीयता के लिए इसे भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। श्रीहरिकोटा स्पेस स्टेशन, यहाँ से सैटेलाइट्स को लॉन्च किया जाता है और इस स्थान को भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। मथुरा रिफाइनरी, इसके ऊपर से भी किसी भी एरोप्लेन को ले जाने की सख्त मनाही है और इसे भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, यहाँ पे न्यूक्लियर पावर पे रिसर्च होता है, इसलिए इसकी गोपनीयता और सुरक्षा के लिहाज से इसे भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। कल्पक्कम, यहाँ पे न्यूक्लियर स्टेशन है और गोपनीयता और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस स्थान को भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। इस स्थान के ऊपर से भी एरोप्लेन्स को जाने की सख्त मनाही है। इन सब जगहों के साथ साथ पद्मनाभ स्वामी मंदिर और मुंबई टावर ऑफ साइलेंस को भी प्रोहिबिटेड एयर स्पेस घोषित किया गया है। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। थैंक यू।